हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, तबीयत सेहत ठीक होगी। तो आज मैं हाज़िर हूँ एक और नई अपडेट के साथ। ये हमारी एक अपडेट वीडियो होगी। इसके अंदर मैं आपको कुछ अपडेट दे दूँगा सेटअप के बारे में। ये देख सकते हैं आप पूरा सेटअप। और एक बड़ी बैड न्यूज़ ये है कि मेरी काफ़ी ज़्यादा गोल्डियन एक्सपायर हो गई हैं इस मानसून के सीज़न में। टेम्परेचर थोड़ा सा अप एंड डाउन हुआ है, जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा मसला हुआ था, तो वो एक्सपायर हो गई हैं मेरी गोल्डियन। और एक गोल्डियन को अभी मेरे इन्फेक्शन हुआ है, उसको मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं उसको ठीक कर सकूँ। देख सकते हैं इसको बेचारी को इन्फेक्शन हुआ है, इसकी मेडिसिन चल रही है, इसका ट्रीटमेंट मुसलसल चल रहा है। तो दुआ करें बस ये बच जाए। उसके अलावा बाकी सब तो अल्हम्दुलिल्लाह सेट है। हमारे जो लव बर्ड्स हैं उन्होंने नेस्टिंग करना शुरू कर दिया। देख सकते हैं कितनी ज़्यादा नेस्टिंग करी है कि जो नेस्टिंग है वो इनके बॉक्सेस से बाहर आ रही है। और उसके अलावा ये वाला केज हमने बिल्कुल टेम्प्रेरी तौर पर हटा दिया है। सेटअप थोड़ा सा खुला खुला लग रहा है, सही है। ये देख सकते हैं, ये हमारे कुछ एक्स्ट्रा बर्ड हैं, लास्ट सीज़न की ब्रीड है वो। इसके अलावा हमारे इस वाले बेल फेलो के पेड़ ने भी नेस्टिंग करना शुरू कर दिया, ये भी अंडों पर आ रहा है। ये हमारी अकेली फ़ीमेल है, इसका पेयर किसी से नहीं लग रहा, तो इसके लिए एक नया मेल आएगा। उसके अलावा देख सकते हैं आप, हमारा एक पेयर मेरे ख्याल से बार ब्लू का है, वो अंदर है, देख सकते हैं आप लोग। ये भी मेरे ख्याल से अंडे दे दिए शायद, या फिर देने वाला है ये। एक मेरे ये वाले पेल फेलो के पेयर ने तो अंडे दे दिए हैं, सही है। उसके अलावा ये देख सकते हैं, ये एक हमारा पेयर है, ये भी अंडों पर आ रहा है, सही है। वाला पेयर भी हमारा अंडे पर आ रहा है क्योंकि एक पीस अंदर है, ये देख सकते हैं हम, एक पीस बाहर है हमारा अल्बानो रेड आई का जो पेयर है। उसके अलावा आप लोग देख सकते हैं मेरी गोल्डियन बिल्कुल फिट फाट चल रही हैं, तो मेरे पेयर अल्हम्दुलिल्लाह हैं। ये रहे कुछ पेयर, सिल्वर का पेयर, लोटिनो का पेयर मेरा, कॉमन का पेयर मेरा जिसको हम ग्रीन कहते हैं, एक पेयर मेरा ये रहा, बाकी एक पेयर मेरे ये रहा। तो बाकी मेरी बेंगलाइज जो मेरे फॉस्टिंग पेयर हैं वो भी मेरे बहुत अच्छे चल रहे हैं। उसके अलावा मैंने कुछ बेंगलाइज, कुछ नहीं बल्कि एक पेयर मैंने बेंगलाइज का मैंने परचेज़ किया है एक्स्ट्रा फास्टिंग के लिए। तो ये मेरा बेंगलाइज का एक्स्ट्रा पेयर है, देख सकते हैं आप इस पेयर को। ये बहुत खूबसूरत पेयर है, बहुत अच्छा पेयर है फास्टिंग के लिहाज से। अगर किसी भाई को गोल्डियन की फास्टिंग वगैरह करानी हो, या फिर हमारे जो होते हैं दूसरी स्पैरोज़ हो गई, ज़ेब्रा फिंच हो गई, उनकी फास्टिंग करानी है, तो ये सबसे बेस्ट फास्टिंग करती हैं हमारी बेंगलाइज फिश जो होती हैं, सही है, देख सकते हैं आप। और मतलब ये बच्चे की ग्रोथ बहुत अच्छे तरीके से करती हैं। ये हमारे लव बर्ड्स आ गए, ये दो पेयर हैं, इनकी पेयरिंग नहीं हो रही है, वरना मैंने अपने अपने खाने में डाल दें, सही है। तो ये थी बस आज की अपडेट। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।